नमस्कार दोस्तों, Voltas वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों यहाँ मैं डिस्कस करूंगा बेस्ट वॉशिंग मशीन इन 20,000 रुपीज़, 20,000 रुपये में बढ़िया वॉशिंग मशीन। दोस्तों 20,000 रुपये में अभी सबसे बढ़िया वॉशिंग मशीन है टाटा वोल्टास ब्रांड का वोल्टास बेको 6.5 kg फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन की अभी की कीमत है मार्केट में 20,490 रुपये। 20,000 रुपये के रेंज में यह वॉशिंग मशीन अभी सबसे बढ़िया ऑप्शन है भारतीय बाजार में। अब आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स और फंक्शन से। यह मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। वोल्टास ब्रांड इस वॉशिंग मशीन मॉडल को बनाती है अपनी मुंबई फैक्ट्री में। इसमें दिए गए हैं 15 वॉश प्रोग्राम। इस वॉशिंग मशीन के दमदार वॉश सिस्टम के द्वारा कपड़े से धुल जाते हैं 26 तरह के जिद्दी दाग। कंपनी देती है 3 साल की वारंटी पूरी यूनिट के लिए और 12 साल की वारंटी इसके मोटर के लिए। ये रहा 6.5 kg फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का कंट्रोल पैनल। दोस्तों अब जानते हैं वोल्टास बेको 6.5 kg फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के वॉश फीचर्स। इसकी मैक्स लॉन्ड्री कैपेसिटी है 6.5 kg। तो यह वॉशिंग मशीन परफेक्ट है बैचलर्स के लिए और छोटे परिवार के लिए। इसका मैक्स स्पिन स्पीड है 1000 RPM। स्टेन एक्सपर्ट प्रोग्राम दिए गए हैं इस वोल्टास वॉशिंग मशीन में, जिसके द्वारा कपड़े से धुल जाते हैं 26 तरह के जिद्दी दाग। हकीकत में ऐसा होता है। मेरे एक दोस्त के पास है वोल्टास बेको का 8 kg वाला मॉडल। उसने कंफर्म किया कि कपड़े अच्छे से धुलते हैं और सारे दाग धब्बे भी निकल जाते हैं अगर दाग धब्बे 10 से 12 घंटे पुराना है। इस वॉशिंग मशीन में कपड़े को जमकर धोया जाता है, लेकिन ऐसे धोया जाता है ताकि उसके रेशों को नुकसान न हो। और इस वॉशिंग मशीन में धुले हुए कपड़े होते हैं रोग मुक्त और दोष मुक्त। वॉश प्रोग्राम को स्टार्ट करने के बाद पॉज कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन में होता है हॉट वाटर वॉश, जिसके लिए वाटर टेम्परेचर होगा 90 डिग्री, 60 डिग्री, 40 डिग्री, 30 डिग्री एंड 20 डिग्री सेल्सियस। साथ ही दिए गए स्पिन ओनली प्रोग्राम, जिसमें सेलेक्ट कर सकते हैं स्पिन स्पीड 400, 600, 800 और 1000 RPM। इसके अलावा इसमें दिए गए प्री वॉश, हैवी लॉन्ड्री केयर और पेट हेयर रिमूवल के फीचर। दोस्तों अब जानते हैं इस वॉशिंग मशीन के वॉश प्रोग्राम्स के बारे में। इसमें दिए गए 15 वॉश प्रोग्राम्स। कपड़ों को अच्छे से धोने के लिए 15 वॉश प्रोग्राम्स, जो कि हैं इस प्रकार: हाइजीन प्लस, कफ कॉलर, स्टेन एक्सपर्ट, डार्क केयर। इसी वॉश प्रोग्राम में धोएंगे जीन्स। आउटडोर, इस वॉश प्रोग्राम के द्वारा धोएंगे स्पोर्ट्स वियर। इसके अलावा डॉन वियर, रिंसे ओनली, स्पिन प्लस ड्रेन, साड़ी, वुलेन, मॉनसून, डेली एक्सप्रेस, सिंथेटिक्स, कॉटन इको एंड कॉटन। दोस्तों अब जानते हैं टाटा वोल्टास ब्रांड के 6.5 kg फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन के बिल्ड एंड डिजाइन के बारे में। इन्वर्टर मोटर के कारण इस वॉशिंग मशीन में वाइब्रेशन कम होता है, शोर कम होता है और वॉशिंग मशीन का लाइफ भी ज़्यादा होगा। सबसे बड़ी बात, वॉशिंग मशीन से हर बार कपड़े चमचमा कर निकलेंगे, चाहे लॉन्ड्री लोड कुछ भी हो। डिजिटल कंट्रोल पैनल के कारण इस वॉशिंग मशीन को सेट करना, इस्तेमाल करना काफ़ी आसान है। स्टेनलेस स्टील ड्रम गारंटी है कि लॉन्ग लाइफ होगा इस वोल्टास बेको वॉशिंग मशीन का। वैसे भी नहीं भूलना चाहिए कि कंपनी दे रही है 12 साल तक की वारंटी। इनबिल्ट हीटर के कारण होता है हॉट वाटर वॉश। आज के वक्त में बिना हीटर वाला वॉशिंग मशीन कभी नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि गर्म पानी में धोने से ही कपड़े होते हैं रोग मुक्त, दोष मुक्त। इस वॉशिंग मशीन का हाइट है 84 cm। तो दोस्तों अब जानते हैं टाटा वोल्टास बेको 6.5 kg फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के प्रोज और कॉन्स। भारतीय बाजार में भी यह सबसे सस्ता 6.5 kg फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। इस वॉशिंग मशीन में होता है थॉरो एंड जेंटल वॉशिंग। इस वॉशिंग मशीन में होता है हॉट वाटर वॉश, क्योंकि इसमें दिए गए हैं बिल्ट इन हीटर। इन्वर्टर मोटर के फायदे हजार हैं, नुकसान एक भी नहीं। और इस वॉशिंग मशीन के बढ़िया डिजाइन और इन्वर्टर मोटर के कारण होता है लेस वाइब्रेशन एंड लेस नॉइस। जहाँ तक कॉन्स की बात है तो हमें इसमें कोई कॉन्स नहीं दिखाई दिया।
इस वॉशिंग मशीन की जो कीमत है और मार्केट में अभी जो ट्रेंड है उसके अनुसार यह वॉशिंग मशीन बिल्कुल पैसा वसूल है। अगर इसके फीचर्स और फंक्शन पसंद आए तो इसको हर हाल में खरीदना चाहिए। दोस्तों वोल्टास अभी बड़ा नाम नहीं है वॉशिंग मशीन के मार्केट में, लेकिन यह कंपनी एक बड़ा नाम बनने वाली है क्योंकि इसका डायरेक्शन सही है। इस वोल्टास 6.5 kg वॉशिंग मशीन में सब कुछ है। ऐसा क्या है जो इसमें नहीं है? सभी तरह के कपड़े धोने के लिए इसमें दिए गए हैं वॉश प्रोग्राम्स, इन्वर्टर मोटर है इसमें, हीटर है इसमें हॉट वाटर वॉश के लिए। इसके अलावा इसमें दिए गए स्टेनलेस स्टील ड्रम, डिजिटल डिस्प्ले, वाटर टेम्परेचर सिलेक्शन। तो लगभग सब कुछ है इस 20,000 रुपये के वॉशिंग मशीन में। लेकिन मार्केट में जो ट्रेंड है उसके अनुसार इसकी कीमत होनी चाहिए 30,000 रुपये के रेंज में। बहुत सस्ता मिल रहा है यह वॉशिंग मशीन, और वह भी तब जब यह मेड इन चाइना नहीं मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। आपकी जानकारी के लिए यह बता दूं कि यह 2019 का मॉडल है और कंपनी इस मॉडल को बंद कर चुकी है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वारंटी नहीं मिलेगा। खरीदने वाले को पूरा वारंटी मिलेगा 12 साल तक। मुझे तो यह वॉशिंग मशीन बहुत पसंद आया। मेरी माने तो 20,000 रुपये में यह 6.5 kg फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन विद इन्वर्टर मोटर एंड बिल्ट इन हीटर टोटल पैसा वसूल है। दोस्तों इस सस्ता और बढ़िया वॉशिंग मशीन को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।